स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल स्टडी फॉर सक्सेस में दोस्तों। तो आज 2 फरवरी जीके जीएस के जितने भी प्रश्न थे पूछे गए थे एग्जाम में दोस्तों, सारे इस वीडियो में शेयर करेंगे दोस्तों। तो अगर दोस्तों आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि ऐसे ही डेली वीडियो आपको मिलते रहे समय पर। दोस्तों स्टार्ट करते हैं बिना देरी का पहला प्रश्न से। दोस्तों पहला प्रश्न पूछा गया था आपके एग्जाम में आज। तो देखिए दोस्तों, सत्यमेव जयते जो है कहाँ से लिया गया था? तो ये मुंडक उपनिषद से जो है सत्यमेव जयते को लिया गया दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, चंद्रगुप्त का गुरु कौन था? जो चंद्रगुप्त थे उसके गुरु कौन थे दोस्तों? तो विष्णुगुप्त जो थे उनके गुरु थे। ठीक है दोस्तों, चलते हैं दोस्तों आपका नेक्स्ट प्रश्न पर। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों आपका, अम्फान तूफान किस खाड़ी से शुरू हुआ था? तो दोस्तों ये बंगाल की खाड़ी से ये तूफान शुरू हुआ था। ठीक है दोस्तों, चलते हैं दोस्तों अगला प्रश्न पे दोस्तों। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों क्या है, पंचायती राज अनुच्छेद में है, वो किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों अनुच्छेद 243 में पंचायती राज है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, ये सारे आज की शिफ्ट में पूछे गए दोस्तों, फर्स्ट शिफ्ट में। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, उपाधियों का अंत किस अनुच्छेद में है? उपाधियों का अंत जो है दोस्तों अनुच्छेद 18 में है। ठीक है दोस्तों, चलते दोस्तों अगला प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपका क्या है। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो दोस्तों मुंबई में। लेकिन पहले क्या नाम था दोस्तों मुंबई का? तो बम्बई नाम था पहले। ठीक है दोस्तों, पहले बम्बई था। ठीक है दोस्तों, पहले बम्बई था। चलते दोस्तों अगला प्रश्न पे आपका। अगला प्रश्न दोस्तों देखिए क्या है, भारत छोड़ो आंदोलन के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री यानी पीएम कौन था दोस्तों? तो पीएम था वो चर्चिल थे। ठीक है दोस्तों, भारत छोड़ो आंदोलन के समय। चलते दोस्तों अगला प्रश्न पर। अगला प्रश्न दोस्तों आपका देखिए, प्रिंटर की स्पीड किसमें मापी जाती है? तो प्रिंटर की दोस्तों पीपीएम, इसका फुल फॉर्म होता है दोस्तों पेज पर मिनट के हिसाब से मापी जाती है। अगला प्रश्न दोस्तों देखिए, बोलता है दोस्तों पारा का एक्स कौन सा है? पारा का जो एक्स है दोस्तों सिने बार, इसको एचजीबी बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, चलते दोस्तों अगला प्रश्न पर आपका। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, OMR में एम का मतलब क्या है? OMR जो भरते हैं ना आप दोस्तों, उसमें क्या होता है? एम का मतलब होता है दोस्तों मार्क, मानी मार्क करना। चलते दोस्तों अगला प्रश्न पर आपका। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, कुष्ठ रोग के उन्मूलन के लिए 2018 गांधी का शांति पुरस्कार किसे मिला? तो ये दिया गया योही ससकावा को। अगला प्रश्न दोस्तों देखिए, ओलंपिक में तैराकी में सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक किसे मिला दोस्तों? तो ये आपको दोस्तों माइकल फ्रेड फिलिप्स को मिला। किसको दोस्तों? माइकल फ्रेड फिलिप्स को मिला। किसको दोस्तों? माइकल फ्रेड फिलिप्स को। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न आपका। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, PKVY परंपरागत कृषि योजना कब शुरू की गई? तो ये 2015 को परंपरागत कृषि योजना शुरू की गई। चलते दोस्तों अगला प्रश्न पर आपका। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, आंखों में रतौंधी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? जो आंखों में जो दोस्तों रतौंधी रोग होता है किस विटामिन की कमी से होता है दोस्तों आपका? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। चलते दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न में आपका। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों देखिए आपका क्या है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इंडेक्स कौन जारी करता है? तो दोस्तों ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया जाता है, यानी विश्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इंडेक्स को। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, IMF का मुख्यालय कहाँ? पहले दोस्तों देखते हैं IMF का फुल फॉर्म क्या होता है। तो इसका होता है दोस्तों इंडियन मॉनेटरी फंड होता है। ठीक है दोस्तों, और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो दोस्तों ये वाशिंगटन DC में है। ठीक है दोस्तों, चलते दोस्तों अगला प्रश्न पर आपका। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, फीफा 2018 कहाँ हुआ था दोस्तों? तो ये फ्रांस में हुआ था। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों क्या है। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, नीति आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों ये 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई थी। चलते दोस्तों अगला प्रश्न पर आपका। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, काराकोरम दर्रा ये क्या है दोस्तों? जम्मू व कश्मीर और चीन द्वारा नियंत्रित सिजियांग प्रदेश के बीच एक काराकोरम दर्रा आता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलते दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न आपका। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया दोस्तों फेस्टिवल से रिलेटेड। तो दोस्तों जितने भी फेस्टिवल है जितने राज्य के सारे करके जाएं दोस्तों, एक न एक हर शिफ्ट में जरूर पूछा जा रहा है। तो पहला प्रश्न दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन, हॉर्नबिल फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है दोस्तों? तो ये नागालैंड में मनाया जाता है हॉर्नबिल फेस्टिवल। चलते दोस्तों अगला प्रश्न पर। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, सबसे कम शहरीकृत राज्य कौन सा है? यानी कि शहरीकृत कम से कम कौन है दोस्तों? तो उत्तर प्रदेश सबसे कम शहरीकृत राज्य है। चलते दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न आपका। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों क्या है आपका,
पारा को क्या कहा जाता है? तो पारा को क्विक सिल्वर भी कहा जाता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, क्विक सिल्वर भी, जिसका Hg भी होता है फुल फॉर्म। चलते दोस्तों अगला प्रश्न पर आपका। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, सोडा वाटर में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? जो सोडा पीते हैं, जैसे दोस्तों स्प्राइट, ठीक है दोस्तों, कोको कोला, उसमें कौन सी गैस भरी जाती है? तो दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड जो भरी जाती है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे आपका। अगला प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछा गया था, ऑप्शन था दोस्तों बहुत तरह, तो कौन आउटपुट डिवाइस है? तो दोस्तों ये आपका स्कैनर सही हो जाएगा दोस्तों। ये आउटपुट डिवाइस नहीं, ये कौन है दोस्तों? ये इनपुट डिवाइस है। चलते दोस्तों अगला प्रश्न आपका। अगला प्रश्न पूछा गया था दोस्तों फुल फॉर्म से। देखिए दोस्तों, अगला हर एक शिफ्ट में एक फुल फॉर्म जरूर पूछा जाता है, तो जितने भी फुल फॉर्म है सारे करके जाएं। तो इसका फुल फॉर्म होता है दोस्तों ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम होता है। किसका फुल फॉर्म? जीपीएस का फुल फॉर्म होता है। दोस्तों जितने भी प्रश्न थे आज फर्स्ट शिफ्ट के जीके जीएस के, सारे इस वीडियो में देखने को आपको मिले होंगे। तो दोस्तों अच्छा लगे तो शेयर जरूर कर दें और लाइक जरूर कर दें दोस्तों, और सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, और बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।